أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امید ہے تمام ساتھی اسٹوڈنٹس خیریت سے ہیں. آج ہم بات کریں گے کی ورڈ ریسرچ کے حوالے سے. کی ورڈ یا کوئی پروڈکٹ ہے اگر ہم نے ڈھونڈنی ہے, اس کے لیے ایک دو طریقوں پہ ہم لوگ بات کریں گے. سب سے پہلے تو ہم پروڈکٹ کو سرچ کرنے کے لیے جو ٹولز یا استعمال کرتے ہیں اس میں سے ایک ہے علی ایکسپریس کا ڈراپ شپ سینٹر. ٹھیک ہے, آپ علی ایکسپریس کے اندر اگر آپ سائن ان ہیں تو یہاں پہ آپ دیکھیں گے. ٹھیک ہے, میں سٹارٹ کرتا ہوں علی ایکسپریس کے اندر. ٹھیک ہے, یہ علی ایکسپریس کے اندر ہیں اور یہاں سے جس وقت آپ اپنے اس اکاؤنٹ میں جائیں گے تو یہاں پہ آپ کے پاس ڈراپ شپنگ سینٹر ڈی ایس سینٹر ہے. ڈی ایس سینٹر میں آپ کو ڈراپ شپنگ کی جو پروڈکٹس جو علی ایکسپریس پہ اویلیبل ہیں وہ آپ کے لیے یہاں پہ چیزیں اویلیبل ہوں گی. یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میں نے یو کے جو ہے اپنی ڈیسٹینیشن جو ہے وہ چوز کی ہوئی ہے تاکہ علی ایکسپریس یو کے کے اندر جو پروڈکٹ مجھے پرووائڈ کر سکتا ہے وہ ان کے حوالے سے میرے پاس انفارمیشن آ سکے. تو یہاں پہ بہت ساری وننگ پروڈکٹس ہیں جو میرے سامنے انہوں نے رکھی ہیں, کچھ ریکمینڈیڈ کی ہوئی ہیں. تو یہاں پہ آپ سرچ کر سکتے ہیں کوئی بھی پروڈکٹ جو ڈراپ شپنگ کے لیے اویلیبل ہے. لیٹ سے میں یہ سمر بریتھیبلس جو ہے, یہ ان کے گلوز ہیں, ان کو میں چوز کر رہا ہوں. تو یہاں پہ یہ مجھے بتا رہا ہے یہ 5-day deliveries ہے. ٹھیک ہو گیا, اور جو ہے یہ مجھے ایک ڈیٹ بھی دے رہا ہے کہ کس ڈیٹ تک یہ مجھے پرووائڈ کر دے گا. اگر آج میں اس کو کرتا ہوں, ٹھیک ہے, 23 اپریل, جو کہ آج میرے پاس 16 اپریل ڈیٹ ہے, تو 23 اپریل تک جو ہے وہ مجھے ڈلیور کر دے گا. اب یہ تو ہو گیا بیسکلی. اب اس کا تھوڑا سا میں انالیسس بھی دیکھنا چاہوں گا جو کہ مجھے علی ایکسپریس ہی پرووائڈ کر رہا ہے. میں اس کو کاپی کر لوں گا, ٹھیک ہے, اور یہاں پہ پروڈکٹ انالیسس میں جاتا ہوں. تو یہاں پہ جس وقت میں اسی لنک کو جو میں نے وہاں سے کاپی کیا پروڈکٹ کا, اس کو میں یہاں پہ پیسٹ کروں گا اور انالائز ڈاٹا کروں گا, تو یہ مجھے اس کے حوالے سے کچھ چیزیں جو ہے پرووائڈ کر دے گا. کچھ تو اس کے سملر پروڈکٹس ہیں جو اس نے مجھے ساتھ میں دی ہوئی ہیں, ٹھیک ہے نا, ان کی پرائسز ہیں کہ ان کی پرائسز مجھے کہاں پہ ملیں گی, کتنے کی مل رہی ہیں. ٹھیک ہو گیا, اور اس کے بعد شپنگ اس کے ساتھ مجھے فری ہے یا نہیں. ٹھیک ہے, جبکہ مجھے یہاں پہ جو ہے یہ فری شپنگ کی آپشن دے رہا تھا, ٹھیک ہے, لیکن اس کے ساتھ دوسری جو پروڈکٹس ہیں یہاں پہ ان کے ساتھ فری شپنگ اویلیبل نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ پروڈکٹ میرے پاس جو ہے 82 پینس کی ہے, جبکہ یہاں پہ یہ میرے پاس $4.03 کی اس کے ساتھ کی پروڈکٹ آ رہی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ساری $3.81 ایون کہ $12 تک بھی پروڈکٹ اویلیبل ہیں. ٹھیک ہے نا, لیکن 385, 384, 395 یہ پرائسز میرے پاس آ رہی ہیں, جبکہ یہ مجھے صرف 82 پینس میں مل رہی ہے, 1 پاؤنڈ سے بھی کم پرائس میں. تو ڈیفینیٹلی یہ ڈراپ شپنگ کے لیے میرے پاس ایک اچھی آپشن موجود ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ یہ آپ دیکھیں کہ انہوں نے ہمیں دیا ہوا ہے کہ کتنے آرڈرز کس پروڈکٹ کے جا چکے ہیں. ٹھیک ہے, یہ سملر پروڈکٹ میں جو سب سے ٹاپ پہ ہے یہ 3001 آرڈر جا چکے ہیں, جبکہ یہاں پہ ہم دیکھیں گے تو ہمارے پاس یہاں پہ اس کی ساری 2000+ سولڈ کی جو ہے نا آپشن آ چکی ہے, 4.7 اس کا ریویو ہے. لوجسٹک پرفارمنس نارمل, لوجسٹک پرفارمنس نارمل. ٹھیک ہے, باقی تمام چیزیں نارمل چل رہی ہیں. تو بیسکلی ایک تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کتنے آرڈرز اور کیا پرائس اور شپنگ کی کیا پرائس ہے, اگر وہ فری ہے یا کس طریقے سے ہے تو وہ ہمارے پاس ساری چیزیں اویلیبل ہو جائیں گی. اس طریقے سے ہم پروڈکٹ جو ہے ڈراپ شپنگ کے لیے ڈھونڈ سکتے ہیں علی ایکسپریس کا پلیٹ فارم یوز کرتے ہوئے. دوسری چیز, اسی چیز کو میں اگر لیتا ہوں, دیکھتے ہیں کہ یہ
चीज़ क्या है और इसके बारे में लोग यूके के अंदर सर्च क्या कर रहे हैं, ठीक है। तो मोटरसाइकिल ग्लव्स, ठीक हो गया ना, मोटरसाइकिल ग्लव्स को मैं कॉपी करूँगा। अब हम चले जाते हैं गूगल ट्रेंड्स में, ये है गूगल ट्रेंड, ठीक है। गूगल के अंदर आप करेंगे, गूगल ट्रेंड्स लिखेंगे तो यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सिंपली वो पेस्ट कर दूँगा जो मेरा सर्च आइटम है। एक्सप्लोर करते हैं, लेट्स से इसके अंदर हमारे पास क्या रिजल्ट्स आ रहे हैं। अब ये मुझे एक दिन का रिज़ल्ट दे रहा है और पाकिस्तान के अंदर दे रहा है, ठीक है ना। और ये इसके अंदर मोटरसाइकिल ग्लव्स को सर्च कर रहे हैं पिछले, यानी कि एक दिन में 24 घंटे में लोगों ने क्या सर्च किया। मुझे चाहिए यूके, ठीक है। तो यहाँ पे मैं यूनाइटेड किंगडम जो है वो लिखूँगा, ठीक है। ये यूनाइटेड किंगडम आ गया और मुझे कम अज़ कम पिछले 12 महीने का रिज़ल्ट देखना है कि पिछले 12 महीने में लोगों का सर्च का क्या क्राइटेरिया। तो ये मेरे पास पिछले 12 महीने की रिज़ल्ट के आगे हैं। सबसे ज़्यादा टॉप पे हमारे पास यहाँ पे 26 नवंबर को हंड्रेड ग्लव्स का जो है ना वो सर्च है, ठीक है। ये जहन में रखिएगा, ये एक किस्म की परसेंटेज इन्होंने दी हुई है कि क्या लोग सर्च कर रहे हैं किस तरीके से, ठीक हो गया। तो ये इसकी परसेंटेज के हिसाब से ये देखें कि ये लोगों का किस तरीके से इसमें बिहेवियर है सर्च का यूके के अंदर पिछले 12 महीने में। लेट्स से मैं एक महीने का ही देखना चाहता हूँ, पास 30 डेज का देखना चाहता हूँ। तो पास 30 डेज में भी हम देख रहे हैं कि ये 16 मार्च से लेके हमारे 1 अप्रैल तक कोई भी सर्च नहीं है, ठीक है। जबकि उसके बाद सर्चेज हमारी शुरू हो जाती हैं और स्टिल जो है वो सर्चेज चल रही हैं। मैं दोबारा देख लेता हूँ, ठीक है, पास्ट 90 डेज़ का देख लेता हूँ, ठीक हो गया। 3 महीने का रिजल्ट्स देखते हैं, तो 3 महीने में ये आप देखें कि बीच में कभी ज़ीरो हो जाता है, कभी टॉप पे चला जाता है, लेकिन ये अप्रैल के महीने में ये मुसलसल चल रहा है। इसकी क्या वजूहत हो सकती हैं, ये आप अपने प्रोडक्ट की सर्च कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आजकल जो मौसम है थोड़ा सा खुल रहा है, गर्मी की तरफ जा रहा है, बाइकर्स जो हैं वो आजकल बाइक्स इस्तेमाल करेंगे, तो यूके के अंदर ग्लव्स के बगैर या अपने प्रॉपर लिबास के बगैर बाइक आप नहीं चला सकते। तो ये नीड, तो इन दिनों में आप देखें बाइक्स की ग्लव्स की सेल के ऊपर, लोगों की सर्च के ऊपर जो है वो ज़्यादा ट्रेंड होता जा रहा है, ठीक हो गया। हम एक साल के पूरे का देखना चाहते हैं, तो एक साल के अंदर आप ये देखें हमारे पास, ठीक है, नवंबर में मैक्सिमम रिजल्ट्स थे, ठीक है। नॉर्मली ये जो रिजल्ट्स चल रहे हैं ये आपके सामने हैं। अब नीचे आ जाएं, इसी में यूके के अंदर उसने जो है रीजन्स वाइज जो है हमारे सामने ये रिजल्ट्स दे दिए हैं, ठीक है। यहाँ पे वो सर्च का इंटरेस्ट जो है 70% जो है इंग्लैंड में है, स्कॉटलैंड में 77 है, वेल्स, ओके, यही आपके सामने। वेल्स के अंदर 100 सर्चेज हैं, ये वेल्स है, ठीक है। उसके बाद स्कॉटलैंड में 77, सबसे ज़्यादा वेल्स में, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, फिर सबसे कम आयरलैंड में सर्चेज हैं। नीचे आ जाएं तो उन्होंने हमें रिलेटेड टॉपिक्स के भी ऊपर भी दे दिए हैं, रिलेटेड क्यूरी भी दे दिए हैं कि लोग इसके अलावा इससे मिलते जुलते क्या अल्फाज यूज़ कर सकते हैं। थर्मो ग्रिप मोटरसाइकिल ग्लव्स, थर्मोक्रेप मोटरसाइकिल ग्लव्स, ठीक हो गया। ये कुछ और सर्चेज हैं जो उसके मुताबिक हैं। अब मैं यहाँ पे कंपेयर करना चाहता हूँ। अब मैं थोड़ा सा एक डिफरेंट चीज़ ले लूँगा, यहाँ से मैं अपनी जो है किसी एक ब्रांड को उठाते हैं और उनका देखते हैं। हम देखते हैं नाइकी के बारे में, यानी नाइकी शूज़ जो हैं उसके बारे में लोग क्या। अच्छा, यहाँ पे आपको ये ऑप्शन दे रही है, आप टॉपिक है, नाइकी स्टोर का फुटवेयर कंपनी है, नाइकी टॉपिक है, नाइकी सर्च टर्म है। हमने सर्च टर्म के देखना है कि लोग सर्च क्या कर रहे हैं। ये हमारे सामने रिजल्ट्स हैं, ठीक है। मैक्सिमम जो है
इसका रिज़ल्ट जो है नवंबर में सबसे मैक्सिमम आया है, नवंबर 19 को ठीक हो गया। और ये इसका अब इसके साथ मैं कंपेयर करता हूँ, लेट्स से क्या लोग यहाँ पे पूमा को भी, पूमा भी एक शूज़ की है कंपनी, ठीक है, स्पोर्ट्स शूज़ के लिए जिस तरह नाइकी है, इसको देखते हैं क्या लोग इसको भी सर्च कर रहे हैं यूके में। इसकी सर्च देखें, ये ऑरेंज लाइन में आपको ये बहुत कम नज़र आ रही है, ठीक है ना। एवरेज जो है इसकी 6 है जबकि नाइकी की 63 है। और किसी को कंपेयर कर लेते हैं, लेट्स से एडिडास, ठीक है, एडिडास इज़ अनदर शूज़ कंपनी, ठीक हो गया। अब आप ये देखें एडिडास जो है वो उससे भी कम उसकी सर्च है। यूके के अंदर पिछले 5 महीनों के अंदर जो रिजल्ट्स के रिजल्ट्स हैं ये सामने आ रहे हैं, और नीचे हमारे पास ये सारे रिजल्ट उसी तरीके से बता रहा है, परसेंटेजेस बता रहा है कि किस किस चीज़ की क्या परसेंटेज कहाँ पे हो रही है, ठीक हो गया। और उसके बाद जो है वो मुझे नाइकी की अलग से, प्यूमा की अलग से, एडिडास की अलग से रिजल्ट्स बता रहा है, ठीक है। अब यही चीज़ हम देखते हैं, हमने ये देखा कि यूके के अंदर नाइकी की रिसर्च ज़्यादा है। लेट्स से हम यहाँ पे वर्ल्ड वाइड देखते हैं तो वर्ल्ड वाइड में क्या रिज़ल्ट आएगा, स्टिल नाइकी की रिजल्ट्स ज़्यादा हैं, ठीक है। हम अब यूएसए में देखते हैं, यूएसए में क्या सर्च हो रहा है, ठीक हो गया, सॉरी, यूनाइटेड स्टेट्स, जी ये हमारे पास यूनाइटेड स्टेट के रिजल्ट्स आ गए हैं, स्टिल नाइकी सबसे ज़्यादा सर्च हो रहा है एज कम्पेयर टू प्यूमा और एडिडास। तो यहाँ से हमें जो है ना ट्रेंड्स का पता चलता है कि गूगल के ऊपर लोग सर्च क्या करते हैं। तो जिस वक्त हम अपने कीवर्ड सर्च करते हैं, हमने कोई अपनी प्रोडक्ट सर्च करनी है, तो हम इस तरह के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स जो हैं उनको इस्तेमाल करते हैं, गूगल एनालिटिक्स इस्तेमाल करते हैं, गूगल ट्रेंड्स इस्तेमाल करते हैं, जिससे हमें समझ में आती है कि इन टर्म्स को, इन चीज़ों को लोग जो है वो कहाँ पे सर्च कर रहे हैं, किस वक्त उसकी सर्चेज ज़्यादा हैं। पिछले पूरे 5 साल का रिकॉर्ड, पिछले 1 दिन का रिकॉर्ड आप ले सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद रीजन वाइज वो हमें सारी चीज़ें जो है वो दे रहा है, ठीक है, आप हर एरिया का डिफरेंट जो है वो आप यहाँ से ले सकते हैं, ठीक हो गया, ठीक है। देर आर 51 सब रीजन इन अमेरिका, इन यूएसए, जिसका वो रिज़ल्ट हमारे सामने यहाँ पे रख रहा है। हमने ये देखना होता है कि कौन सी चीज़ किस मुल्क में कहाँ पे ज़्यादा सर्च करी जा रही है। लेट्स से मैं इसमें एक और कंपेयर कर देता हूँ, स्पोर्ट्स शूज़, ठीक है, स्पोर्ट्स शूज़ को हमने ले लिया। देखें जी, अब स्पोर्ट्स शूज़ के हवाले से हमारे पास यूएसए में स्टिल नाइकी इज़ ऑन द टॉप, ठीक हो गया। लेट्स से हम यहाँ पाकिस्तान लिख देते हैं, पाकिस्तान में देखते हैं क्या रिज़ल्ट है। ओके, पाकिस्तान में एडिडास और प्यूमा का फिर भी बेहतर है, स्पोर्ट्स शूज़ को स्टिल बहुत कम देखा जा रहा है। मैं यहाँ से इसको रिमूव कर देता हूँ और सिंपली शूज़ इसमें सर्च करते हैं। अब आप देखें शूज़ को सबसे ज़्यादा इसमें पाकिस्तान में एडिडास, प्यूमा, नाइकी को कम सर्च किया जाता है, जबकि सिंपल शूज़ को ज़्यादा सर्च किया जा रहा है। तो यहाँ से आप ट्रेंड कर्स जो है वो देख सकते हैं कि किन वर्ड्स का क्या ट्रेंड चल रहा है। और ट्रेंडिंग नाउ में अगर आप जाएंगे तो आपके पास और ऑप्शन आ जाती है कि यहाँ पे वो आपको डेली ट्रेंड्स जो है वो आपको दे सकता है। पाकिस्तान के लिए अवेलेबल नहीं है, हम यूनाइटेड किंगडम का लेंगे,
ये जी यूनाइटेड किंगडम के हवाले से क्या सर्चेज में ट्रेंड्स चल रहे हैं ये आपके सामने, रजिस्टर टू वोट, निटेली, लिज, ठीक है, ये वो ट्रेंड्स हैं जो वहाँ पे चल रहे हैं। यहाँ पे मुझे आजकल ये पता चल रहा है कि स्कूल एडमिशन का ट्रेंड चल रहा है, स्मोकिंग बैन यूके का ट्रेंड चल रहा है। तो यहाँ से हम अपने कीवर्ड्स का ट्रेंड देख सकते हैं कि जो भी हम कीवर्ड चूज़ कर रहे हैं क्या वो हमारे मखसूस रीजन में जिसमें हम अपना मार्केटिंग करना चाहते हैं, डिजिटल मार्केटिंग करना चाहते हैं, सेल्स करना चाहते हैं, क्या वो वहाँ पे ट्रेंड कर रहे हैं। तो यहाँ से हमें बहुत सारे इस तरह के आइडियाज़ इंशाल्लाह ताला मिलते हैं। आज के लिए इतना ही काफ़ी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।